नमस्ते, आकर्षिकाज वर्ल्ड में आपका स्वागत है। हमारा काढ़ा बनकर यहाँ पर बिल्कुल तैयार है। मुझे जब भी कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम होती है तब मैं इसी काढ़े का इस्तेमाल करती हूँ। काढ़ा बनाने के लिए हमने यहाँ पर 7 से 8 काली मिर्च ली हुई है, 3 हरी इलायची ली हुई है, 1 बड़ी इलायची ली हुई है, 1 बड़ा चम्मच अदरक लिया हुआ है जिसे कद्दूकस कर लिया हुआ है, आधा छोटा चम्मच अजवाइन लिया हुआ है, 4 लवंग ली हुई है, 1/4 टीस्पून हमने यहाँ पर सेंधा नमक लिया हुआ है, थोड़ा सा लेमन ग्रास या जराकुश लिया हुआ है, 1 बड़ा चम्मच हमने यहाँ पर गुड़ लिया हुआ है। गुड़ की जगह आप यहाँ पर शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 7 से 8 हमने यहाँ पर तुलसी के पत्ते लिए हुए हैं और 2 कप पानी लिया हुआ है। तो चलिए हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम अपनी हरी इलायची, काली मिर्च, बड़ी इलायची और लवंग को दरदरा कूट लेंगे। अपनी बड़ी इलायची को इस तरीके से हमने खोल लिया है ताकि हमें इसे कूटने में आसानी हो। सारे मसालों को हमें यहाँ पर दरदरा कूट लेना है। आप देख सकते हैं हमने अपने सारे मसालों को दरदरा कूट लिया है। अब हम काढ़ा बनाना शुरू करेंगे। अपने बर्तन में हम यहाँ पर 2 कप पानी डालेंगे। पानी को हम यहाँ पर गर्म होने देंगे। हमारा पानी यहाँ पर गर्म होने लगा है। हम यहाँ पर अपने कुटे हुए मसाले डाल देंगे, अदरक डाल देंगे, अजवाइन भी डाल देंगे। अजवाइन सर्दी और खांसी को ठीक करने में बेहद फायदेमंद है। सेंधा नमक डालेंगे। सेंधा नमक डालने के बाद हम यहाँ पर जो हमने लेमन ग्रास या जराकुश लिया हुआ था उसे डाल देंगे। ये भी कफ एंड कोल्ड को दूर करने में काफी फायदेमंद है। हम यहाँ पर अपने तुलसी के पत्ते डाल देंगे। हम यहाँ पर अपना 1 बड़ा चम्मच गुड़ भी डाल देंगे। अगर आप गुड़ नहीं डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पर हनी या शहद का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि आप हनी डालना चाहते हैं तो आपका काढ़ा जब पककर तैयार हो जाएगा और आप इसे जब छान लेंगे तब आप इसमें हनी ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पर गुड़ का प्रयोग कर रहे हैं। अब हमें इसे तब तक पकाना है ताकि ये पककर आधा रह जाए। हमने यहाँ पर 2 कप पानी लिया हुआ था, हमें इसे तब तक पकाना है ताकि इसमें 1 कप पानी ही रह जाए। इसे आप लो फ्लेम पर धीरे धीरे पकने दें ताकि ये काफी अच्छे तरीके से पक जाए और सारे मसालों का इसमें स्वाद आ जाए। हमारा काढ़ा बनकर यहाँ पर बिल्कुल रेडी है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अब हम इसे छान लेंगे। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर 2 कप पानी लिया हुआ था और अब हमारा 1 कप पानी ही रह गया है। हमारा काढ़ा बनकर यहाँ पर बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है कफ एंड कोल्ड को दूर करने की। तो आप हमारी इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें।